بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين تعالى في القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. صلوات بيد بر محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. میرے خیال سے اگر آپ لوگ کوشش کریں تو اس سے بہتر بھی صلوات ہو سکتی ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد. آپ اپنے آپ کو کم نہ سمجھیں, آپ کے ساتھ بہت سارے ملائکہ بھی موجود ہوں گے, لہذا آپ یہ نہ سوچیں کہ ہم بہت کم ہیں. ایک صلوات بھیج دیں بر محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. سب سے پہلے جو مناسبت ہے امام محمد باقر علیہ الصلاۃ والسلام کی شب شہادت کی, اس کی تعزیت پیش کرتا ہوں آپ سب کی خدمت میں. امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرج و شریف کی خدمت میں کہ جو وارث حقیقی ہیں امام باقر علیہ السلام کے, جس آیت کو عنوان قرار دیا وہ سورہ فاطر کی 28 نمبر آیت ہے, مشہور آیت ہے, آپ نے بارہا سنی ہوگی کہ ارشاد پروردگار ہو رہا ہے کہ اللہ سے صرف اور صرف علماء ڈرتے ہیں اور علماء کے دل میں اللہ کے لیے خوف ہوتا ہے. چونکہ مناسبت امام باقر علیہ السلام کی شہادت کی ہے, لہذا امام کے زندگی کے بارے میں کچھ باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے اور آپ کی سیرت کے کچھ پہلوؤں پر روشنی ڈالنے کے بعد بات کو ختم کرنا ہے. امام کی ولادت سب کو پتہ ہے پہلی رجب کو ہوئی ہے. امام کی ولادت پہلی رجب کو 57 ہجری میں آپ کی ولادت مدینہ منورہ میں ہوئی ہے, اور 7 ذی الحج کو جو کل کی تاریخ ہے, 7 ذی الحج 114 ہجری کو امام کی شہادت ہوئی ہے. یعنی آپ کی عمر مبارک 57 سال ہے تقریبا, اور 98 سال میں آپ داخل کہ آپ کی شہادت ہو گئی. اہل بیت عصمت و طہارت کے خانوادے میں یہ پہلا چشم و چراغ ہے کہ جو ماں کی طرف سے بھی لوی ہے فاطمی, اور والد ہے فاطمی. چونکہ والد کی طرف سے چوتھے امام ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ چوتھے امام ہاشمی بھی ہیں, فاطمی بھی ہیں اور علوی بھی ہیں. اور ماں کی طرف سے امام باقر علیہ السلام جو ہیں, آپ کی مادر گرامی امام حسن علیہ السلام کی بیٹی ہیں, لہذا اس طرف سے بھی ماں کی طرف سے بھی آپ جو ہیں وہ ہاشمی بھی ہیں, فاطمی بھی ہیں اور علوی بھی ہیں. اسی لیے کہا جاتا تھا ہاشمیون من ہاشمیین, یا آپ کو کہتے تھے فاطمیون من فاطمیین, علویون من علویین. یعنی دو ہاشمیوں میں ایک ہاشمی ہے, دو ہاشمیوں کے وجود سے ایک ہاشمی پیدا ہوا ہے بچہ, دو فاطمی کے وجود سے ایک فاطمی بچہ پیدا ہوا ہے, دو علوی کے وجود سے ایک علوی بچہ پیدا ہوا ہے. امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت کے بعد چونکہ سرپرستی امام حسین علیہ السلام کے پاس تھی ان کے بچوں کی, لہذا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے امام حسن علیہ السلام کی بیٹی کا عقد اپنے بیٹے چوتھے امام سے کیا, اور ادھر سے اپنی بیٹی کا عقد امام حسن علیہ السلام کے بیٹے سے کیا, جن کو دوبارہ حسن جن کا نام ہے, یعنی حسن مسنہ کہا جاتا ہے, اسی لیے ان کو امام حسن علیہ السلام کے بیٹے ہیں, ان کا نام بھی حسن ہے, حسن ابن حسن, جن کو حسن مسنہ کہتے ہیں. تو
दोनों तरफ से रिश्ते को मजबूत किया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने। एक तरफ से इमाम हसन की बेटी अपने घर लाए, इमाम चारूम अलैहिस्सलाम के साथ अक्द किया। दूसरी तरफ से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटी का अक्द इमाम हसन अलैहिस्सलाम के बेटे से किया, जनाबे हसन मुसन्ना से। और इस तरीके से उनसे जो बेटा वजूद में आया कि जिनकी विलादत बाद में हुई, उनको कहा गया अब्दुल्लाह महज। अब्दुल्लाह महज इसलिए कहते थे महज क्योंकि उनके साथ भी यही था कि ये खालिस बच्चा है जो फातिमी भी है, हाशमी भी है और अलवी भी है। दोनों तरफ से इसकी निस्बत जो है वो खानदान फातिमी और खानदान अलवी से है। लिहाजा इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम की अजमत ये है कि नसब के लिहाज से अगर बात करें तो बेहतरीन नसब है, बेहतरीन नसब। अगर आप नसब के एतबार से देखें तो बेहतरीन नसब। माँ की बात अगर करें, आपके वालिद गिरामी का तो क्या कहना, वालिद इमाम है, लेकिन माँ की तरफ से अगर बात की जाए तो मादर गिरामी वो शख्सियत है, वो परहेजगार खातून है कि जिनके सिलसिले में पांचवें इमाम अलैहिस्सलाम खुद गवाही देते हैं। कहते हैं कि मैं गवाही देता हूं कि एक दिन हमारी मादर गिरामी एक दीवार के किनारे बैठी हुई थी और अचानक एकदम से एक आवाज सी हुई, दीवार में एक शिगाफ पैदा हुआ, एक दरार पैदा हुई दीवार में, और ऐसा लगता था कि दीवार गिरने वाली है। एक तेज आवाज सी हुई, मेरी मां ने पीछे मुड़ के दीवार से कहा, इशारा किया, कहा कि तुझे नबी के हक की कसम, तुझे हक नहीं है अभी गिरने का, तुझे अल्लाह ने इजाजत नहीं दी है गिरने की। यह जुमला कहा और दीवार कुछ देर के लिए हवा में मुअल्लक रही। आप अंदाजा करें कोई मामूली बात नहीं है, ये कोई आम खातून नहीं कर सकती है। यकीनन अल्लाह के नजदीक इतना मर्तबा हो कि यह हैसियत हासिल हो जाए कि दीवार को इशारा किया और दीवार अपनी जगह ठहरी हुई है। और इमाम बाकर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब मेरी मादर गिरामी वहां से हट गई फिर दीवार गिरी और मेरे वालिद ने उसके बाद फिर सदका दिया, 100 दीनार सदके के तौर पर निकाला। तो अंदाजा करें कि माँ कैसी माँ है और वालिद का क्या कहना कि इमाम है, चौथे इमाम अलैहिस्सलाम। लिहाजा इमाम बाकर अलैहिस्सलाम की शख्सियत बहुत अजीम शख्सियत है, कारनामे बहुत अजीम कारनामे हैं। यूं कहा जाए कि आपने वो काम किया है कि जिसके बाद छठे इमाम अलैहिस्सलाम को एक मौका मिला शियत को पूरी तरह से पहचानवाने का, शियत की बुनियादों को मजबूत करने का। शियत की बुनियादों को मजबूत किया, शागिर्दों की परवरिश की, वो यूनिवर्सिटी, वो दानिशगाह जिसकी बुनियाद पांचवें इमाम ने रखी उसको छठे इमाम ने उरूज तक पहुंचाया। ये पांचवें इमाम अलैहिस्सलाम का कारनामा है। और भी बातें हैं लेकिन अभी जो मुझे अर्ज करना है वो मुझे अर्ज करना, जो मैंने तय किया अर्ज करने के लिए, इमाम की सीरत के हवाले से। आपकी सीरत पर अगर नजर डाली जाए अलग अलग पहलुओं पर, तो सबसे पहला मसला जो हर इमाम के यहां है वो है आपकी इबादत, बंदगी। ये हर इमाम के आपको मिलेगा। अपने जमाने में इबादत गुजारी में, बंदगी में, इताअत में, अल्लाह की बंदगी और इबादत में नुमाया थे, सबसे अलग नजर आते थे। जो भी देखता था वो इकरार करता था कि हाँ इनसे बेहतर, इनसे बड़ा कोई इबादत गुजार नहीं है। चौथे इमाम को देखते हैं तो चौथे इमाम को लोग जैनुल आबिदीन कहते हैं, इबादत गुजारों की जीनत। लेकिन ये बात ऐसी नहीं है कि सिर्फ चौथे इमाम से मखसूस है, हर इमाम अपने दौर में और अपने एतबार से हर इमाम जो है वो इबादत के लिहाज से नुमाया है, बिल्कुल अलग नजर आता है। अब अजीब मरहला है और अजीब बात है, तवज्जो की जरूरत है। वो हमारे अइम्मा की जो इबादत में बिल्कुल मुनफरिद नजर आते हैं, अलग नजर आते हैं, एक अलग हैसियत है उनकी, अलग शख्सियत है, गैर भी उनकी तारीफ करने पर मजबूर हो जाते हैं, जो उनको नहीं भी मानते वो भी कहते नहीं इबादत में इनसे बेहतर हमने आज तक नहीं देखा, तकवे में इनसे बड़ा हमने किसी को नहीं देखा, परहेजगारी में इनसे बेहतर हमने किसी को नहीं पाया। तो कैसे मुमकिन है कि कोई उनका चाहने वाला खुद को कहलाए, कोई अपने आप को उनसे मंसूब करे और उसकी इबादत में कोताहियां हों, कैसे हो सकता है? इसका मतलब कहीं ना कहीं मारिफत में कोई कमी है, कहीं ना कहीं वो ईमान जो होना चाहिए उसमें कुछ नक्स है और उसको एक बार फिर से देखना चाहिए क्या कमी रह गई है कि वो तो इबादत में ऐसे नुमाया है कि लोग उनकी तारीफें करते हैं, गैर भी उनके बारे में ऐसे ऐसी बातें लिखते हैं कि इंसान हैरत में रह जाता है। इबादत का आलम यह है कि खुद छठे इमाम अलैहिस्सलाम बताते हैं पांचवें इमाम के सिलसिले में कि मेरे पेदर बुजुर्गवार की इबादत का आलम यह था कि हमेशा जिक्र इलाही में मशगूल होते थे,
ہمیشہ اللہ کے ذکر میں مشغول ہوتے تھے، یاد الہی میں مصروف ہوتے تھے، حتیٰ جب کسی سے بات بھی کر رہے ہوتے تھے تو جتنی دیر گفتگو کرتے تھے اتنی دیر گفتگو کرتے تھے، اور جب سننے کی باری آتی تھی یعنی سامنے والا کچھ کہہ رہا ہے اتنی دیر آپ کے لب مبارک پہ ذکر الہی جاری رہتا تھا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. کر سکتے ہیں ہم لوگ، کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے کاموں میں مصروف ہوتے ہیں اور کئی کاموں کو ایک ساتھ جمع کر سکتے ہیں لیکن ہماری توجہ نہیں ہوتی ہے اس لیے ہم نہیں جمع کرتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ کئی سارے کام جو ہم کر رہے ہوتے ہیں زندگی میں اس میں نیت نہیں کرتے ہیں ہم، اور نیت جب نہیں کرتے ہیں تو اگر نیت کر لیں ہم اس میں تو وہی کام خود عبادت بن جائے گا، جو مباح کام ہے خود عبادت بن جائے گا. پیڑ کو صبح اٹھ کے پانی دے رہے ہیں آپ، ایک مرتبہ صرف یہ کہ پیڑ کو پانی دینا ایک روٹین ہے پیڑ تاکہ جو ہے وہ صحیح رہے، سالم رہے، یہ بھی اچھی بات ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، اچھی بات ہے. انوائرمنٹ جو ہے اور جو پریاورن ہے اس کی نسبت ہماری کچھ ذمہ داریاں ہیں، ہمیں اس کو محفوظ رکھنا چاہیے، بہت اچھی بات. لیکن اگر یہ پانی ڈالتے وقت ہم نیت کر لیں کہ یہ پانی اس لیے ڈال رہے ہیں تاکہ پیڑ صحیح سالم رہے، پیڑوں کے ذریعے سے ہمیں اچھی آکسیجن ملے اور انسانی معاشرے کو فائدہ پہنچے، اور اس کے بعد ہم اس کے نتیجے میں ایک اچھی عبادت کر سکیں، یعنی ان سب باتوں کا نتیجہ کیا ہو، اللہ کی بندگی کر سکیں، تو یہ پیڑوں میں پانی ڈالنا بھی عبادت ہو جائے گا. یا مثال کے طور پہ گھر میں وضو کر رہے ہیں، دو کاموں کو جمع کیا جا سکتا ہے، وضو جا کے باغیچے میں کر لیں بجائے اس کے کہ واش بیسن میں وضو کریں، گھر کے باغیچے میں وضو کر لیں، دو کام ایک ساتھ ہو جائیں گے، وضو بھی ہو گیا پیڑ کو پانی بھی مل گیا. تو آپ دیکھیں کئی مرتبہ ہم لوگ کاموں کو جمع کر سکتے ہیں مگر توجہ نہیں ہوتی ہے، غفلت ہوتی ہے، اس لیے جمع نہیں کرتے. لیکن معصومین کیا کرتے تھے، ہر وقت سے پورا فائدہ اٹھاتے تھے، ہر کام میں جتنا ممکن ہو سکتا تھا اللہ کی بندگی اس کی رعایت کرتے تھے. لہذا بات کر رہے ہیں جب تک تو گفتگو بھی کر رہے ہیں اللہ کی مرضی سے، سن بھی رہے ہیں اللہ کی مرضی سے، اور جب سن رہے ہیں تو آپ کے جب تک زبان مبارک خاموش ہے تو اس پر ذکر الہی جاری ہے ایک وقت میں دیکھیں. تو انسان اگر اس طریقے سے زندگی گزارنا شروع کرے اور تھوڑا سا ہم لوگ پریکٹس کرنا شروع کریں اگر تو دھیرے دھیرے بہتر ہو سکتا ہے. ایک دن میں تو نہیں ہوگا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک دن میں ایسا عبادت گزار بن جاؤں کہ میرا ہر کام عبادت ہونے لگے، ہر کام میں نیت کرنے لگوں قربتن اللہ کی. لیکن دھیرے دھیرے اگر ہم لوگ پریکٹس کرنا کل سے شروع کر دیں، جب صبح اٹھتے ہیں تو جب مثال کے طور پہ صبح ناشتہ کرنے بیٹھ رہے ہیں اس وقت بھی ایک نیت کریں ناشتے کے لیے، کیوں ناشتہ کر رہے ہیں، صرف پیٹ بھرنے کے لیے یا نہیں، ساتھ میں نیت ہو سکتی ہے کچھ اور بھی، اس سے بہتر نیت ہو سکتی ہے اور یقیناً اس سے بہت بہتر نیت ہو سکتی ہے، اس لیے تاکہ اس سے ہمیں طاقت ملے جائیں رزق حلال کمانے کے لیے، اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے، کہ جس کو خود اللہ نے کہا ہے کہ جاؤ بچوں کے رزق کے لیے نکلو، اور نکلو گے تو جہاد کا درجہ ہے تمہارے لیے، ایسا ہے کہ جیسے تم میدان جہاد میں ہو، میدان جنگ میں ہو، بچوں کے رزق کے لیے گئے ہو. تو اگر دیکھیں جب زندگی الہی ہو جائے اور جب اس کو الہی رنگ مل جائے پوری زندگی کو، تو پھر اس میں ہر کام الہی ہوتا چلا جاتا ہے. یہ جو قرآن کہتا ہے صبغت اللہ، اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ، یہی ہے اللہ کے رنگ میں رنگ جانا. اللہ کا کوئی ویسا رنگ نہیں ہے نعوذ باللہ، وہ جسم نہیں رکھتا ہے کہ ہماری طرح کوئی رنگ ہو اس کا، نہیں، اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ یعنی مطلب یہی ہے تمہارے سارے کام الہی ہو جائیں، تمہاری پوری زندگی الہی ہو جائے، تمہاری پوری زندگی جو ہے وہ خدائی بن جائے، کام، سوچ، فکر، نیت، ارادہ سب خدائی ہو جائے. تو امام فرماتے ہیں میرے پدر بزرگوار اس طرح کرتے تھے. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ میرے پدر بزرگوار کا دستور یہ تھا کہ صبح کے وقت سب کو جگاتے تھے، صبح کے وقت سب کو جگاتے تھے اور سورج نکلنے تک سب کو بیدار رکھتے تھے، اور جو قرآن پڑھ سکتا تھا اس کو قرآن میں مشغول رکھتے تھے، قرآن پڑھنے کے لیے لگاتے تھے کہ قرآن پڑھو، جو قرآن نہیں پڑھ سکتا تھا اس سے کہتے تھے ذکر کرو، لیکن سورج نکلنے تک سب کو جگائے رکھتے تھے اور بیدار رکھتے تھے. بہرحال یہ سیرت ہے معصومین کی، ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ آپ بھی کیسے کریں. نہ یہ کہ ہماری صبح 10 بجے ہوتی ہے، اب وہ کیسی صبح ہوتی ہے خدا ہی جانتا ہے، پھر 10 بجے 11 بجے جو صبح ہو رہی ہے کہ جیسے صبح بھی نہیں کہہ سکتے، پھر اس کے بعد ہم یہ شکوا کریں کہ پروردگار رزق میں برکت نہیں ہو رہی ہے، مولانا صاحب کوئی دعا تعویذ بتا دیجئے،
आते हैं ना लोग कहते हैं वहां साहब दुआ तावीज बता दीजिए, कोई तावीज लिख दीजिए। असल में हम आदि हो गए हैं कुछ ना करके हासिल करने, मुसीबत ये है। और शॉर्टकट के आदि हो गए, हर चीज में हमें शॉर्टकट मिल जाए बस। शॉर्टकट से नहीं चलेगा अजीजों, नहीं हो पाएगा काम, नहीं आगे बढ़ पाएंगे, ये बात तय है। और अगर मैं कोई दुआ आपको ऐसे लिख भी दूं, कोई तावीज लिख भी दूं, तो हो सकता है वक्ती तौर पे कुछ थोड़ा बहुत आपको फायदा महसूस होने लगे, लेकिन ये मुस्तकिल नहीं हो सकता। क्यों? एक कानून है परवरदिगार का, मेहनत करोगे तो फल मिलेगा। कुरान मजीद साफ ऐलान कर रहा है ना, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, वलैसा लिल इंसान इल्ला मा सा, इंसान के लिए सिर्फ उतना ही जितना कोशिश करे। और अल्लाह ने यह भी कैद नहीं लगाई कि यह सिर्फ मुसलमान के लिए है, कि मुसलमान के लिए उतना ही है जितना कोशिश करे, मोमिन के लिए उतना ही है जितना कोशिश करे। नहीं, एक जनरल कानून बताया परवरदिगार ने कि हमारा कानून यह है कि जो कोशिश करेगा उसको हम नतीजा देंगे। तुम कोशिश करोगे तुमको नतीजा देंगे, गैर कोशिश करेगा उसको नतीजा देंगे। फिर ये शिकवा ना करना कि वो हमसे आगे क्यों बढ़ गए, उन्होंने हमसे ज्यादा तरक्की क्यों कर ली, वो यहां पहुंचे जा रहे हैं हम यहां पे हैं, लगता है अल्लाह को हमसे मोहब्बत नहीं है। नहीं अजीजो, अल्लाह को मोहब्बत है, उसने अपने कानून बताए, कानून पे अमल करोगे तो तुम भी उनसे बेहतर तरक्की करोगे इंशाल्लाह। एक सलवात भेजें पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। और शॉर्टकट ढूंढेंगे तो जिंदगी भर शॉर्टकट ढूंढते रह जाएंगे, किसी नतीजे तक नहीं पहुंचने वाले। इमाम की इबादत का आलम यह कि पांचवें इमाम, छठे इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरी आदत यह थी कि मैं अपने बाबा का बिस्तर लगाता था, और एक रात मैंने बाबा का बिस्तर लगाया, यानी पांचवें इमाम का, और पांचवें इमाम बिस्तर पर नहीं आए। कुछ देर बाद मुझे एहसास हुआ कि देखो मेरे बाबा कहाँ है, तो मैं बाबा को तलाश करते हुए गया तो देखा मस्जिद में, और मस्जिद में आपका सर सजदे में है और परवरदिगार की बारगाह में राजो नियाज कर रहे हैं। सुभानक अल्लाहुम्मा अंता रब्बी हक्कन हक्का, पाको पाकीजा है तेरी जात, तू ही परवरदिगार है, बरहक परवरदिगार है हमारा। उसके बाद फरमाते हैं सजद को लगा या रब्बे ताअब्बुदन व रिक्का, ऐ मेरे परवरदिगार मैंने तेरे सामने सजदा किया है, तेरी बारगाह में सजदा किया है इबादत की गरज से, अपनी बंदगी को जाहिर करने के लिए। अल्लाहुम्मा इन अमली ज़ईफ फज़ाइफ होली, मेरे परवरदिगार मेरा अमल बहुत कमजोर है। इमाम वक्त कह रहा है मेरा अमल बहुत कमजोर है, मेरा अमल ज़ईफ है, फज़ाइफ होली, इसको बढ़ा दे मेरे अल्लाह, इसको दुगना कर दे। फरमाते हैं परवर मालिक की बारगाह में अल्लाहुम्मा कनी अजाब का, परवरदिगार मुझे अपने अजाब से बचा दे। कब? जब तू अपने बंदों को दोबारा उठाएगा। वत्तुब अलैया इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, और मुझे माफ कर दे कि तू तौबा को कबूल करने वाला है और रहीम है, मगफरत को कबूल करने वाला है। इमाम वक्त इस तरह राजो नियाज करता है, हम वक्त नहीं निकाल पाते अल्लाह से राजो नियाज का। 150 रकत इमाम नमाज अदा करते थे दिन भर में, हमसे अपनी 17 रकत नहीं अदा हो पा रही है सही से, 150 रकत अदा किया करते थे। और जब भी इन मासूमीन से बाद के इमामों से कोई कहता था कि आपकी नमाजें बहुत हैं, आपकी इबादत बहुत है, जैसा किसी इमाम से कहा गया, शायद चौथे इमाम से, जहां तक मेरे जहन में कि कहा गया कि आपकी इबादत बहुत है, आप बहुत इबादत करते हैं, चौथे इमाम इस्लाम जाते हैं और जाके एक सहीफा उठा के लाते हैं और फिर उससे पढ़ के सुनाते हैं, कहते हैं कि देखो मेरे जद अली की इबादत इससे बहुत ज्यादा थी, हमें तो शर्मिंदगी अपने जद के सामने कि हम इतनी इबादत नहीं कर पा रहे। तो इबादत का आलम यह है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कोई इमाम बन जाएगा हम उनकी तरह हो जाएंगे, नहीं, उनकी तरह नहीं होना है हमें, उनकी तरह नहीं होना है, मगर उनसे कुछ शबाहत तो पैदा करनी है अपने अंदर, कुछ तो कहीं ना कहीं मुशाबहत हो, कुछ ना कुछ तो मेल खाते हो, हमारा किरदार, हमारा तौर तरीका, हमारा रहन सहन कुछ तो मेल खाए। तो यह इबादत की कैफियत है। सब्र की मंजिल और रजा की मंजिल यह है, हम शिकवा करते हैं क्योंकि राजी नहीं है अल्लाह की रजा पे, अल्लाह की तकदीर पे, तो बहुत मरतबा शिकवा जबान पे आ जाता है, क्यों ऐसा है, हमारे साथ ही क्यों ऐसा है, ये सब हमारे ही साथ होना था, दूसरे कोई नहीं है, मसलन ऐसी बहुत सी बातें कभी कभी इंसान कर देता है। रजा की मंजिल ये है कि रावी कहता है कि इमाम के घर में बच्चा मरीज हो गया है, पांचवें इमाम की, और बच्चा शदीद मरीज है, इमाम परेशान हाल है, मुस्तरिब है। एक ग्रोह आया है इमाम के इस्तराब के और इमाम की परेशानी को देख रहा है, देख रहा है कि इमाम बहुत परेशान हाल है, और यह भी फिक्र में है कि अगर इमाम बच्चे की बीमारी पर इतना परेशान है, खुदा ना करे इस बच्चे को कुछ हो गया तो क्या होगा, समझ रहे हैं आप,
वो ये भी सोच रहे हैं जो खुदा ना करे अगर बच्चे को कुछ हो गया, दुनिया से गुजर गया, तब क्या होगा फिर? कहीं ऐसा ना हो कि ये हमारे इमाम और पेशवा हैं। अब शायद उनको पूरी तरह से मारिफत नहीं थी इमाम की, कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारे इमाम और पेशवा हैं, इनसे कोई ऐसा अमल हो जाए कि जिससे दूसरे एतराज करें कि तुम्हारे इमाम के अंदर सब्र नहीं है मसलन, जो भी उन्होंने सोचा हो। कुछ देर के बाद घर से रोने की आवाज बुलंद होती है, बच्चा दुनिया से गुजर जाता है। लेकिन अब जब इमाम वापस आते हैं, बाहर तशरीफ लाते हैं घर से, तो इमाम का चेहरा मुतमईन है, अजीब अंदाज है। बच्चा बीमार था तो इमाम परेशान थे, बच्चा दुनिया से गुजर गया तो इमाम मुतमईन है। सवाल किया लोगों ने आके, मौला ये क्या देखा मैंने, हम ताज्जुब में, ये क्या, आप जब बच्चा बीमार था तो इतना परेशान थे कि हम परेशान थे आपको देख के, कि अगर बच्चा दुनिया से गुजर गया तो क्या होगा। लेकिन हम देख रहे हैं कि बच्चा वाकई दुनिया से गुजर गया तो आप परेशान नहीं, आप मुतमईन हैं। कहा देखो हम अहले बैत का सेवा ये है, तवज्जो कीजिए, कहा देखो हम अहले बैत का सेवा ये है कि जो हमसे वाबस्ता लोग हैं, जिनसे हमें मोहब्बत है, हम चाहते हैं वो सही सालिम रहें, हम चाहते हैं वो सही सालिम रहें। लिहाजा जब बच्चा बीमार था तो हम परेशान थे, लेकिन जब अल्लाह का हुक्म आ जाता है और उसका इरादा कतई हो जाता है और हमें पता हो जाता है कि अल्लाह की मर्जी यही थी, अब अल्लाह ये चाहता था कि इस नेमत को हमसे ले ले और ये इम्तिहान इलाही था, तो हम अल्लाह की रजा पे राजी हो जाते हैं, हम अल्लाह की रजा पे खुश रहते हैं। तब तक परेशान थे जब तक बच्चा बीमार था, क्योंकि हम चाहते हैं हमारे बच्चे, हमारे घर वाले सही सालिम रहे। यह इंसानी फितरत का तकाजा भी है और अल्लाह भी यही चाहता है। लेकिन जब मौत आ गई तो अब हम मुतमईन हैं। यही तो आपको देखने को मिला करबला में, कि जैसे जैसे वक्त शहादत इमाम का नजदीक आ रहा है, इमाम का चेहरा खिलता जा रहा है, कुर्बानियां पेश कर रहे हैं और चेहरा खिलता जा रहा है। क्यों? इसलिए कि सुरखुरू हो रहे हैं अल्लाह की बारगाह में, मुतमईन हो रहे हैं कि परवरदिगार मैं अपने फरीजे को अदा कर रहा हूं, मेरे अल्लाह तू देख रहा है। बास जुमले इमाम हुसैन इस्लाम के, इमाम फरमाते हैं जब जनाब इस्लाम की शहादत हुई आपके दस्ते मुबारक पे, तो आपने यही जुमला कहा, परवरदिगार मैं मुतमईन हूं कि तू देख रहा है, तू देख रहा है। क्योंकि आपने देखा होगा कि जब महबूब के सामने कोई कारनामा कोई दिखाता है तो उसे खुशी होती है। आपके अंदर कोई सलाहियत हो, फर्ज करें आप कुछ बहुत अच्छा खेल में कुछ कर सकते हैं, खेल कूद में मिसाल के तौर पे, और एक कंपटीशन हो रहा है, वहां पे आपके वालिदैन के सामने कि जो आपके महबूब हैं, जिन्हें आपसे मोहब्बत है, आपको जिनसे मोहब्बत है, वहां पे जब आप कोई कारनामा दिखाते हैं, आप फर्स्ट आते हैं, तो आपको और ज्यादा खुशी होती है। क्यों? क्योंकि कोई आपको देख रहा है जो आपसे मोहब्बत करता है और जिससे आप मोहब्बत करते हैं। यही सूरत हाल अहले बैत की, देख रहे हैं कि जिससे हम मोहब्बत करते हैं वो देख रहा है, और ये देख रहा है कि मैं इम्तिहान को पूरा कर रहा हूं, मैं इम्तिहान में कामयाब हो रहा हूं। तो ये है आपका रजा, आपकी आपका सब्र और आपकी रजा। हिल्म की बात करें, पेशेंस की बात करें, बर्दाश्त करने की बात करें, कि जो आजकल हम लोगों में बिल्कुल तकरीबन खत्म होती जा रही है, बर्दाश्त नहीं है। कोई कुछ कह दे, खासकर मैं जवानों से अर्ज करूंगा, कोई कुछ कह दे, बुजुर्ग टोक दे, हमसे नहीं बर्दाश्त होता। वहीं पर हम अगर दो बातें कह ना दे पलट के उसको, तो कुछ किया ही नहीं। ऐसा लगता है कि जैसे अगर हमने कुछ नहीं कहा उसको पलट के, तो ये हमारी बड़ी तौहीन हो जाएगी और वो ये समझेगा कि मैं कमजोर हूं। बर्दाश्त का मादा नहीं है, लेकिन बर्दाश्त का आलम आप देखें इमामों के यहां, बर्दाश्त का आलम यह है कि आने वाला आदमी शख्स, एक ईसाई शख्स है, आखिर इमाम से कहता है कि आप बकर हैं, नऊज़ बिल्लाह ताला, बकर यानी गाय। इमाम कहते हैं नहीं, मैं बाकिर हूं। बाकिर यानी उलूम को शिगाफ करने वाला, उलूम को शिगाफ करने वाला, उसके अंदर दरार पैदा करने वाला, दरियाए इल्म को चीरने वाला, बाकिर, बाकिर, बाकिरुल उलूम कहते हैं ना इमाम को, इमाम का लकब है, तो दरियाए उलूम को चीरने वाला। इमाम ने कहा मैं बकर नहीं, मैं बाकिर हूं। फिर उसने मजीद जसारत की और उसकी बात आगे बढ़ी, उसने कहा कि आपकी मां, नौजबिल्ला, मां के सिलसिले में जसारत की, आप देखिए हमसे नहीं बर्दाश्त हो सकता इतनी आसानी से कि कोई हमारी मां के खिलाफ कोई बात बोले। उसने कहा कि आपकी मां तो एक खाना पकाने वाली औरत थी। इमाम ने कहा कि खाना पकाने वाली अगर औरत थी तो खाना पकाना कोई ऐब नहीं है, घर का काम करना और खाना पकाना कोई ऐब नहीं है, कोई नंग नहीं है, कोई जिल्लत नहीं है इसमें, कोई रुसवाई नहीं है इसमें।
اب اس نے دیکھا کہ جب یہ تیر بھی میرا جو ہے وہ نشانے پر نہیں لگا تو اور اس نے بڑی جسارت کی اور ان کی مادر گرامی پر الزام لگایا, نعوذ باللہ, ایک برا الزام لگایا. آپ سوچیں یہاں پہ ہم ہوتے تو کیا کرتے, تھوڑی دیر کے لیے ہم ہوتے تو کیا کرتے. بہرحال یا ہم رہتے یا وہ رہتا, لیکن امام کو کوئی دیکھ رہے ہیں, کچھ حالات اس طرح کے ہیں. یہ بھی یہاں سے مظلومیت کا بھی اندازہ کریں امام کی, کہ حالات کچھ اس طرح کے ہیں کہ وہ لوگ عیسائی مائنورٹی میں تھے اس وقت, اس سوسائٹی کے اندر الپ سنکھیک ہیں, الپ سنکھیک میں بھی الپ سنکھیک ہیں, ٹیکس دے کر کے رہ رہے ہیں مسلمانوں کے درمیان. لیکن اگر ایک عیسائی آ کر کے امام وقت سے ایسی جسارت کر رہا ہے, اس کا مطلب آپ محسوس کریں کہ حکومت کی طرف سے کس طرح سے لوگوں کے ذہنوں میں امام کے خلاف ورغلایا گیا ہے, ان کے ذہن میں باتیں ڈالی گئی ہیں اور گویا ان کو اکسایا گیا ہے امام کی جسارت کے لیے. ورنہ جرات نہیں ہے کہ وہ آ کر کے اس طرح سے امام سے گفتگو کرے, لیکن امام سمجھ رہے ہیں کہ یہ نادان ہے, یہ نادان ہے, یہ بہکایا ہوا ہے بےچارا, اس کی خود کی غلطی نہیں ہے. امام نے کہا اچھا جیسا تم کہہ رہے ہو, اگر تم صحیح ہو تو اللہ میری ماں کی مغفرت کرے, اور اگر تم غلط ہو تو اللہ تمہاری مغفرت کرے. یہ تین باتیں سننی تھیں, عیسائی منقلب ہو گیا, بدل گیا, اس کا دل پسیج گیا. اس نے کہا میں نے آج تک ایسا انسان نہیں دیکھا, اتنی زیادہ برداشت رکھنے والا انسان میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا, مجھے آپ کلمہ پڑھائیے, میں اسلام لینا چاہتا ہوں. اور وہ اسلام لے آیا. ایک صلوات بھیجے عمر محمد وآل محمد. پیغام یہ ہے, واقعہ سنانا مقصد نہیں تھا, پیغام یہ ہے, امام غیر کے سامنے اتنا برداشت کر سکتے ہیں, غیر کی بات اتنی برداشت کر سکتے ہیں, اتنی بڑی جسارت برداشت کر سکتے ہیں, ہم اپنوں کی دو بات نہیں برداشت کر سکتے. مشکل یہاں پہ ہے, اپنا کوئی کچھ کہہ دیتا ہے, اچھی بات کہہ دیتا ہے, نصیحت کرتا ہے, لیکن ہم سے برداشت نہیں ہوتا. کیوں ایسا نہیں ہونا چاہیے عزیزوں؟ میں جوانوں سے عرض کر رہا ہوں, خصوصاً جوانوں سے میرا خطاب رہتا ہے زیادہ تر, بزرگ ہمارے خود بہتر جانتے ہیں, میں بزرگوں کے لیے خطاب نہیں کرتا ہوں. میں اپنے نوجوان بھائیوں سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ امام اپنے غیر سے اور اتنی بڑی جسارتیں برداشت کر سکتے ہیں, ہم آپس میں کیوں تھوڑا بہت برداشت نہیں کر سکتے کچھ باتوں کو؟ اگر ہم دیکھتے ہیں سامنے والا کوئی غلط بات کر رہا ہے اور وہ ہمیں اندازہ ہے کہ بہکایا ہوا ہے, نادان ہے, اس کو کسی نے بھر دیا اس کے کان, غلط فہمی پیدا کر دی اس نے, تھوڑا سا ہم برداشت کریں, کوشش کریں اس کو سمجھانے کی, کچھ اس طریقے سے اس کے ساتھ پیش آئیں کہ شاید وہ بدل جائے, اس کا نظریہ بدل جائے, اس کی سوچ بدل جائے, اور ہو سکتا ہے. آخری بات امام کی سیرت سے, امام کی سیرت یہ ہے کہ کوشش میں کمی نہیں ہے. محمد بن منقدر راوی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں نے سوچا کہ چلو آج امام باقر کو نصیحت کریں گے. ایسے بھی لوگ تھے کہ جو سوچتے تھے کہ ہم چل کے امام کو نصیحت کریں گے. بہرحال آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ماحول کیا ماحول رہا ہوگا. کچھ لوگ ایسے تھے اس زمانے میں جو ذرا صوفی مسلک تھے, اللہ اللہ والے لوگ تھے, اور گھر بار چھوڑ کر کے اور کام کاج چھوڑ کر کے اپنا تسبیح لیے ہوئے اور مثلا کوئی خاص لباس پہن کے, اور سمجھتے تھے کہ ہم خدا والے ہو گئے, ولی اللہ ہو گئے, اللہ والے ہو گئے, اور تو وہ سوچتے تھے کہ جا کے امام کو ہم نصیحت کریں گے. تو محمد بن منقدر کہتے ہیں کہ سوچا کہ آج امام کو ہم نصیحت کریں گے, تو جب تلاش کرتے ہوئے نکلے تو دیکھا شہر کے باہر امام مشغول ہیں ایک کھیت میں کام کر رہے ہیں, گرمی ہے شدید, دھوپ تیز ہے, امام کام کر رہے ہیں, دو غلام بھی ساتھ میں کام میں لگے ہوئے ہیں, امام برابر سے ہاتھ بٹا رہے ہیں, پسینہ امام کے جسم سے مسلسل جاری ہے. میں نزدیک گیا, سلام کیا, سلام کیا تو امام نے بہترین انداز میں جواب دیا. یہ دیکھیے جو روایت کے جملے ہوتے ہیں کہ ایک لفظ اس میں ایک میسج ہوتا ہے. امام اس حالت میں ہے, گرمی میں ہے, پسینے میں شرابور تر ہے, پسینے میں آ کے کوئی سلام کرتا ہے تو اچھے سے جواب دیتے ہیں. میسج پیغام ہمارے لیے کیا ہے؟ ہم اگر کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں, آ کے کسی نے ذرا سا سلام کر دیا تو جھلا جاتے ہیں, ارے بھائی دیکھ نہیں رہے کام میں مشغول ہیں. اگر جواب دے بھی دیا تو ایسا بالکل جواب دیا کہ سامنے والا سلام کر کے پچھتا جائے. نہیں عزیز, کام میں مصروف ہے, قرآن کہتا ہے اگر کوئی تمہیں سلام کرے تو کم سے کم ویسا جواب دو یا اس سے بہتر دو, کم سے کم اسی کی طرح کا جواب دو یا اس سے بہتر جواب دو. امام نے بہترین انداز میں جواب دیا. اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ میں سوچتا تھا, انہوں نے امام سے کہا, عرض کیا کہ میں سوچتا تھا کہ آپ قریش کے اتنی بڑی شخصیت ہیں اور آپ یہ دنیا کے چکر میں ہیں,
अपने एतबार से वो कह रहे हैं कि ये आप दुनिया के पीछे, वो भी इस गर्मी के हालत में आप परेशान हैं और उसके तलाश और जुस्तुजू में काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं आप दुनिया के लिए। अच्छा ये बताएं कि अगर इसी आलम में आपको मौत आ जाए तो क्या जवाब देंगे अल्लाह? अब वही समझ रहे हैं, समझ रहे हैं अपने हिसाब से कि ये दुनियादारी है, ये दुनियादारी है, इमाम काम कर रहे हैं गोया दुनिया के पीछे भाग रहे हैं, नऊज़ुबिल्लाह। इमाम बड़े इत्मीनान से अपने गुलामों के पास से हट के थोड़ा दूर आते, के पास से हट गए ताकि गुलामों के सामने उसकी भी तौहीन ना हो, हट के थोड़ा दूर आके कहते हैं तुमने जो सवाल किया और तुमने जो कहा है कि अगर मुझे मौत आ जाए तो क्या होगा और मैं क्या जवाब दूंगा अल्लाह को, अगर इस हालत में मुझे मौत आ जाए तो बेहतरीन हालत है मेरे लिए और मैं इताते परवरदिगार में इस दुनिया से जाऊंगा, मैं इताते परवरदिगार में इस दुनिया से जाऊंगा। क्यों? क्योंकि मैं मेहनत कर रहा हूं, मैं कोशिश कर रहा हूं इसलिए ताकि तुम जैसे लोगों के सामने हाथ फैलाने से महफूज रहूं। तवज्जो किया आपने? ताकि तुम जैसे लोगों के सामने मुझे हाथ ना फैलाना पड़े। अजीज आप सोचें, जवानों से अर्ज कर रहा हूं, किसी की मदद की तरफ नजर रखना कोई हुनर नहीं है। अपने कुव्वत बाजू पे हिम्मत कीजिए, अपनी कुव्वत बाजू पे भरोसा कीजिए। इमाम ने दर्श दिया और उसके बाद इमाम फरमाते हैं कि मैं क्यों डरूं, मुझे क्यों फिक्र हो, क्या मैं खुदा ना खास्ता अल्लाह की नाफरमानी कर रहा हूं? डर तो उस वक्त होता कि अगर मैं उसकी नाफरमानी करते हुए इस हालत में दुनिया से चला जाता, जबकि इस वक्त मैं इताअत कर रहा हूं अल्लाह की। मगर शर्त वही है कि आप अगर कामकाज भी कर रहे हैं, नियत कर लीजिए ये सब काम अल्लाह की मर्जी के तहत मैं कर रहा हूं ताकि मेरा खानवादा सुकून में रहे, उसकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर है, उसकी जिम्मेदारी मैं पूरी करूं, यही आपका कामकाज, यही आपका अमल इबादत में बदल जाएगा। और जब तक आप मसरूफ रहेंगे वो या ऐसे कि जैसे आप मस्जिद में इबादत कर रहे हैं। तो प्रैक्टिस कल से शुरू कर सकते हैं हम लोग इस काम की, सुबह से जब कल से उठें तो कोशिश करना शुरू करें। और शुरू में गफलत आएगी, ये भी बता देंगे शुरू में गफलत आएगी, क्योंकि खुद नियत करना और उसकी तरफ तवज्जो रखना कि मैंने नियत की कि नहीं की इतना आसान नहीं है। उधर से हजरत शैतान भी अपने काम पे लगे हुए हैं तो वो भी इतनी आसानी से तो पीछा छोड़ेंगे नहीं, तो गफलत पैदा करेंगे। लेकिन जब भी ख्याल आ जाए दिन में ख्याल आ जाए उसी वक्त नियत कर लीजिएगा। देखें आपकी जिंदगी पे असर क्या होता है, कुछ दिन ऐसा करके हम देखते हैं, उसके बाद देखें क्या असर मुरतब होता है। एक इत्मीनान सा आपके अंदर पैदा होगा, मुझे पूरा यकीन है, एक खुशी सी, एक इत्मीनान सा आपके अंदर पैदा होगा और नतायज आप कुछ देखेंगे खुद कुछ दिनों के बाद। बस मैंने बात खत्म की। पांचवें इमाम की शब शहादत है, जब किसी भी इमाम के दुनिया से जाने का वक्त करीब आता था तो इमाम अपने बाद अपने जानशीन को वसीयत करते थे। इमाम बाकर अलैहिस्सलाम की शहादत का जब वक्त नजदीक आया तो छठे इमाम को बुलाया और मसलहतन और सियासतन यह भी कहा कि कुरैश के बुजुर्गों को बुला लो, इसलिए कि कुरैश के बुजुर्ग गवाह बन जाएं कि मैंने अपने बाद के लिए किससे वसीयत की, जिससे वसीयत की वही मेरा जानशीन होगा। लिहाजा पांचवें इमाम से फरमाया कि कुरैश के बुजुर्गों को बुला लो और उनके सामने वसीयत करें। इमाम ने कई वसीयतें की हैं, मुझे सिर्फ एक हिस्सा इमाम की वसीयत का पढ़ना है। इमाम बाकर अलैहिस्सलाम छठे इमाम से वसीयत कर रहे हैं, कहते हैं बेटा जब मैं दुनिया से गुजर जाऊं और जब मुझे दफन करना तो जिंदगी में मेरे दो दांत टूट गए थे और हमारी शरीयत के मुताबिक अगर जिस्म का कोई हिस्सा जुदा हो जाए तो जब इंसान दुनिया से जाए तो उसके साथ उसे दफन कर देना चाहिए, लिहाजा मैंने उनको संभाल के रखा है, मेरे जनाजे के साथ दफन कर देना। छठे इमाम वसीयत सुन रहे हैं, छठे इमाम ने यकीनन वसीयत पे अमल किया होगा। दो दांत, दो दंदाने मुबारक आपके शिकस्ता हुए, टूटे हैं, वसीयत की है, छठे इमाम ने आसानी से इस वसीयत पे अमल कर लिया होगा। दिल चाहता है कि छठे इमाम की बारगाह में हाथों को जोड़ के अर्ज करें, आखिर उस बेटे से कोई पूछे कि जिसके बाप का जनाजा इस तरह पारा पारा था, इस तरह टुकड़े टुकड़े था कि जब चौथे इमाम अलैहिस्सलाम आए हैं करबला
और बनी असद को बुलाया है लाश को दफन करने के लिए, तो अजीजों चौथे इमाम ने देखा कि मेरे बाबा का लाशा इतना टुकड़े टुकड़े हो चुका है कि हसीर मंगवाई, एक चटाई मंगवाई और उसमें अपने बाबा के जलाजे के टुकड़ों को जमा किया, जमा करने के बाद सिपुर्दे लहद किया। और उसके बाद बनी असद कहते हैं चौथे इमाम खुद कब्र में उतरे, कब्र में जो उतरे तो हमने देखा कि कुछ देर तक इमाम बाहर नहीं आए। अब जो इमाम बाहर नहीं आए तो हमें तशवीश हुई, आखिर वजह क्या है। अब जो कब्र में देखा तो देखा इमाम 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 हुसैन अलैहिस्सलाम की उस उन रगों से, कटी हुई रगों से अपने लबों को रखे हुए बयान कर रहे हैं, हाय मेरा गरीब बाबा, हाय मेरा गरीब बाबा, अजरकुम अल्लाह। और उसके बाद कहते बनी असद हमने चौथे इमाम को तसल्ली दे करके कब्र से बाहर निकाला। इमाम जब कब्र से बाहर आए तो अब उसके बाद इमाम ने कब्र को पोशीदा किया, कब्र को छिपाया और उसके बाद इमाम कब्र के पहलू में बैठ गए और अपनी कलमे की उंगली से कुछ लिखना शुरू किया। अजीजों सुनेंगे ज़ादारों, कलमे की उंगली से इमाम कब्र हुसैन पे कुछ लिख रहे हैं। बनी असद कहते हैं कि जब लिख चुके हमने जाकर नजदीक से देखा तो क्या देखा, चौथे इमाम ने लिखा था हाजा कब्र हुसैन इब्ने अली अल्लज़ी क़त्लू आतशाना। अरे ये हुसैन इब्ने अली की कब्र है कि जिसे प्यासा शहीद कर दिया गया। अजरकुम अल्लाह। अजीजो पांचवें इमाम की शबे शहादत है, थोड़ा सा अपने दिलों को मदीने रवाना करें। मदीने में पांचवें इमाम की कब्र बेसाया है, पांचवें इमाम की कब्र पे कोई साया नहीं है, कोई साहिबान नहीं है। और अजीजों गुर्बत का आलम तो इस वक्त ये होगा कि हाजी जब मदीने जाते हैं तो आपको मालूम है इब्तिदा के अयाम में हाजी मदीने में होते हैं, मगर अभी वो अयाम है सातवीं ज़िलहिज के दिन के अयाम वो हैं। और ये दिन वो है कि जब से हाजी मक्के पहुंच जाते हैं मदीना खाली है, कोई नहीं है जो बकी के किनारे खड़े होकर के पांचवें इमाम की गुर्बत पे मातम करे, कोई नहीं है जो बकी के किनारे खड़े होकर के रसूल खुदा को पुरसा दे, अरे रसूल खुदा आपके बेटे की कब्र बेसाया है, आपकी कब्र पे इतने चराग जल रहे हैं। अजरकुम अल्लाह। अजीजों पांचवें इमाम को जहर से शहीद किया गया है। हिशाम इब्ने अब्दुल मलिक मलून ने जहर दिलवाया। बास रिवायतों के मुताबिक इब्राहिम बिन वलीद नाम के शख्स से इमाम को जहर दिलवाया और बाज़ रिवायतों के मुताबिक जैद बिन हसन नाम के इमाम के रिश्तेदार हैं। और ये अजीब मंजिल है कि कोई रिश्तेदार कत्ल में शरीक हो जाए, बहुत तकलीफदेह होता है। बाज़ रिवायतों के मुताबिक जैद बिन हसन के जरिए जहर दिलवाया गया और जहर के तरीकों के बारे में भी अख्तिलाफ है, लेकिन एक तरीका यह बयान किया गया कि इमाम के लिए घोड़ा भेजा गया और उस घोड़े की जीन को जहर आलूद कर दिया गया था, घोड़े की जीन में जहर पैवस्त कर दिया गया था। इमाम को मजबूर किया गया उस घोड़े पर सवार होने के लिए। इमाम घोड़े पर जब बैठे जीन में जो जहर था वो जहर इमाम के जिस्म में मुंतकिल होने लगा और उसके बाद इमाम का जिस्म मुबारक जहर से एक मरतबा मुतासिर होने लगा, इमाम के पैरों पे वरम आने लगा। इमाम समझ गए कि जालिम ने अपना काम कर दिया है। इमाम राहवार को लेकर के बैतुश्शरफ की तरफ आए। इमाम आते हैं बैतुश्शरफ की तरफ, घर वालों ने इमाम की कैफियत देखी, समझ गए कि इमाम के साथ किसी ने कुछ ऐसा किया है कि इमाम के पैरों पे जो वरम है, चेहरे की जो कैफियत है, ऐसा लगता है कि जहर दिया जा चुका है। मगर आज़ादारों इमाम को पढ़ के चाहने वालों ने घोड़े से नीचे उतारा, इमाम को चढ़ के इमाम को पढ़ के आगे बच्चों ने राहवार से नीचे उतारा। अरे जी चाहते इमाम की खिदमत में अर्ज करे मौला, अरे आप जब घोड़े से उतारे जा रहे थे तो कम अज कम आपके चाहने वाले मदद कर रहे थे, मगर हाय रे आपका मजलूम जात, अरे जब जीन से जमीन पे आने लगा कोई न था जो आके मदद करता, अरे जीन से जमीन पे क्यों, अरे हुसैन तो तीरों पर मौलक है। अजरकुम अल्लाह।
हाँ ज़्यादा बस दो चार जुमले और सुन ले इमाम बाकर अलैहिस्सलाम की मुसीबत और करबला के मसाइब के। हाँ ज़्यादा रो इमाम बाकर अलैहिस्सलाम के जिस्म में जहर ने सराहत किया, जहर ने असर किया, इमाम इस दुनिया से रुखसत हुए, शहादत वाक़े हो गई, इमाम जब शहीद हो गए उसके बाद जब आपका जनाजा मदीने में निकला है तो किस शान से निकला है। अरे चाहने वालों का एक मजमा है, एक जम गफीर है, शागिर्द जनाजे के पीछे पीछे है, पाप रहना और सर पर रहना, शागिर्द मातम कर रहे हैं, इमाम का जनाजा शान और शौकत से जन्नतुल बकी के कब्रिस्तान पहुंचा दिया गया। अजब नहीं जब कब्रिस्तान में जनाजा पहुंचा हो तो मौला ने अपनी मादरे गिरामी से शर्मिंदगी का इजहार किया, मौला ने अपनी मादरे गिरामी से हाथों को छोड़ के माजरत की, ओ ऐ मेरी जद्दे मजलूमा, अरे मेरा जनाजा इतनी शान से उठ गया, आपका जनाजा रात की तारीकी में उठा, सिर्फ चंद लोग थे जिन्होंने आपके जनाजे को कांधा दिया, कोई न था जो रसूल की इकलौती बेटी को सिपुर्दे लहद करता। الا لعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون انا لله وانا اليه راجعون رزم قضائك وتسليما لامرك لا معبود سواك پروردگار تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد علیہ السلام کا ہمارے ذکر کو قبول فرما پروردگار جتنے مومنین یہاں موجود ہیں جتنے مومنین اس دنیا میں ہیں ان سب کو اس مجلس کے صدقے میں ان سب کی تمام دلی حاجات کو پورا فرما परवरदिगार इस मजलिस का सवाब तमाम मोमिनीन जो मरहूम हो गए हैं उन तक ईसाल फरमा परवरदिगार आखिरी हुज्जत के जहूर में ताजील फरमा हम सबको इस लायक बना के उनके आमान व अंसार में शामिल हो सकें रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम मातम है।